हमारे पास कॉन्टेक्स्ट प्लस का एड्रेसिबल स्मॉल डिटेक्टर है। आज हम आपको इसके कनेक्शन बताएंगे कि आपने इसके कनेक्शन कैसे करने हैं। कनेक्शन बहुत ही सिंपल है और इसमें क्या करना है, ये जैसे देख सकते हैं ये बेस है और ये बेस के अंदर कनेक्टर स्ट्रिप लगी होती है। ये जो स्ट्रिप है इसमें नंबर्स होते हैं, जैसे आप देख सकते हैं 1 4 16, ये सारे नंबर्स होते हैं। इसके थ्रू आपने इसमें नंबर्स देना होता है, 1 नंबर 2 3 4, जो भी नंबर आपने देना है इसके थ्रू आप दे सकते हैं। मतलब इसको आप इस स्ट्रिप में जिस भी नंबर को आपने देना है, जैसे ये 90 नंबर मैंने इसमें मेंशन किया हुआ है। 90 नंबर आप ये देख सकते हैं, हमने इसमें 64 16 और इसी तरह 2 और 8 हमने इसमें से रिमूव किया हुआ है, तो ये हमारा 90 बनता है। तो इसके अगर हम कनेक्शन की बात करें तो कनेक्शन इसके बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेस में हमारे पास मेंशन है, बेस में हमारे पास L2 भी मेंशन है, L1 भी मेंशन है, R माइनस भी है, R प्लस भी है। तो जो हमने कनेक्शन करने होते हैं वो L1 और L2 पे करने होते हैं। ये देख सकते हैं ये मेंशन है L1, और इसी तरह अगर हम बात करें तो L2 यहाँ पे मेंशन है। और अर्थ भी है, अर्थ की केबल अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, अगर इसको नहीं लगाना तो कोई इशू नहीं है। L1 पे हमने नेगेटिव केबल लगानी है जिसको हम कॉमन केबल कहते हैं। ये दोनों पॉइंट्स जो हैं वो शॉर्ट है, आप इस पे लगा लें कॉमन केबल, ये दोनों को अलग अलग लगा दें, इसमें कोई इशू नहीं है। L1 पे आपकी ब्लैक केबल आ जाएगी। इसी तरह L2 पे अगर हम बात करें, L2 पे रेड केबल आ जाएगी, पॉजिटिव केबल आ जाएगी। ये दोनों पॉइंट्स भी आपस में शॉर्ट हैं, अगर आप एक ही पॉइंट पे लगा दें तब भी ठीक है, अगर आपने अलग अलग लगानी है तब भी ठीक है। तो ये दोनों वैसे भी आपस में शॉर्ट होते हैं। तो इस तरह आप इसके कनेक्शन कर सकते हैं। L1 पे आपकी नेगेटिव केबल आ जाएगी और इसी तरह L2 पे पॉजिटिव केबल आ जाएगी, और ये एड्रेसिबल कॉन्टेक्स्ट प्लस के हम इस तरह कनेक्शन कर सकते हैं बेस में।